अस्सलाम वालेकुम जी। ये एलजी की ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, ठीक है। इसमें एरर आ रहा है OE, ठीक है। और ये पानी बाहर नहीं निकाल रही है, ठीक है। अभी हम आपको दिखाते हैं कि इसको सोल्व कैसे करना है। अगर आपकी भी एलजी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में OE एरर आए तो इसको सोल्व कैसे करना है मैं अभी बताता हूँ। इसमें सबसे पहले इधर एक स्क्रू है, ये आपने ओपन करना है। ये फिल्टर के बिल्कुल साथ है, ये देखो। इसको सबसे पहले आपने ओपन करना है। उसके बाद इधर दो स्क्रू है, एक ये दोनों स्क्रू ओपन करने हैं। हैंड से इसको ऊपर की तरफ करना है, ये बाहर आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद ये फिल्टर में 3 स्क्रू है, 1 2 3। सबसे पहले ये आपने तीनों स्क्रू ओपन कर लेने हैं, ठीक है। ये तीनों स्क्रू ओपन करने हैं। ओपन करने के बाद इसको आपने थोड़ा पीछे करना है, ये देखो। और ये सभी पाइप रिमूव करने हैं। इसमें जितने भी पाइप हैं वो आपने रिमूव करने हैं। देखो इसमें 2 ऑप्शन होते हैं। जिसमें ये पाइप लगाओ इसका मतलब है कि ये पानी आउट करने वाली मोटर है, ठीक है। इसमें डबल मोटर है। ये जिसमें ये पाइप लगाओ इसका मतलब है कि इसका पानी डोर पे आता है। अगर आप चाहो तो इसके ये 3 स्क्रू, 1 2 3, ये स्क्रू निकाल के आप ये मोटर रिप्लेस कर सकते हो। मैं भी आपको रिप्लेस करके दिखाता हूँ। 9 स्क्रू ऐसे ओपन कर लेने हैं, ठीक है। एक ये और एक ये। और ये मोटर बाहर निकाल लेनी है। और ये क्लिप अनक्लिप कर लेने हैं। ये देखो ये मोटर ख़राब है, ये जाम पड़ी है। ये अंदर से इसके बुश वगैरह लूज़ हो गए हैं, ठीक है। इसकी जगह पे अभी हम इंशाल्लाह नई मोटर लगाते हैं और आपको दिखाते हैं। ये देखो ये हमारे पास मोटर है, ठीक है। ये अभी इसमें इंस्टॉल करते हैं। वो पुराने वाली ये है, ये ख़राब होगी। इसकी सेम अभी हम ये वाली मोटर इसमें इंस्टॉल करते हैं, ठीक है।